हेलो फ्रेंड्स, आज मैं डिब्बे को कट करके पक्षियों के पानी पीने की व्यवस्था करूंगी। तो आपसे मेरी रिक्वेस्ट है कि आप भी इसी तरह के डिब्बे ले लीजिए जो भी हो, और उनको बहुत ही सरल तरीके से मैं कट करूंगी। उसी तरह आप भी कट करके प्लीज़ पक्षियों को आप बचाइए। पानी डालकर, दाना डालकर आप अपने गार्डन में रख दीजिए, जिससे वो गर्मियों से बच सकें। तो मैं यहाँ पास पहले मार्कर की सहायता से बना लूँगी स्ट्रक्चर। फिर उसी के सहारे से पहले मैंने चाकू इस्तेमाल किया है, चाकू के बाद कैंची की सहायता से कट कर ली हूँ। बहुत ही सिंपल तरीके से मैं कट की हूँ, आप भी इसी तरह कट कर लीजिए। सो फ्रेंड्स, अगर मेरा चैनल पसंद आया तो लाइक शेयर एवं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।